क्या आपको इन मिस्री चित्रलिपियों में कुछ अजीब लगता है? इसे देखिए, क्या वो एक हेलीकॉप्टर है और ये एक टैंक और हवाई जहाज जैसे दिखते हैं। तो यहाँ सच में क्या हो रहा है? खैर, कुछ लोग मानते हैं कि यह यहाँ एलियन जीवन का संकेत है और कुछ कहते हैं कि यह समय यात्रा का प्रमाण है। लेकिन वास्तविक व्याख्या थोड़ी कम रोमांचक है। देखिए, ये मूल रूप से चित्रलिपियों की तरह दिखते थे, लेकिन जब एक नया फिरौन सत्ता में आया तो उसने अपनी चित्रलिपियों को मूल के ऊपर चिपकवा दिया। वर्षों में इन दोनों संस्करणों का मिश्रण हो गया, जिससे हमें ये अजीब प्रतीक मिले।